लोग चाहते हैं कि आप उनके लिए सब करें, पर जब आपकी बारी आए तब सबके पास बहाने होते हैं। आजकल सबको आपकी अच्छाइयाँ याद रहती हैं, जब तक आप उनकी बात मानते रहें। जिस दिन आपने अपनी ज़िंदगी अपने तरीके से जी ली, बस उसी दिन से आप उनके हिसाब से गलत हो जाते हैं। ये दुनिया आपकी अच्छाई से नहीं, आपकी कमज़ोरियों से पहचान बनाती है।